हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू नेट फोरम। द टॉपिक ऑफ टुडेज डिस्कशन इज द एक्सेस मॉडिफायर्स इन पाइथन। द टॉपिक इज एक्सेस मॉडिफायर्स इन पाइथन, राइट। सो we'll going to discuss three type of access specifiers which we have. The first one is public specifier, second one is protected, and third one is private. We all are aware of this, right? So what is the idea? The idea is that Python, why we use these access specifiers? We use these access specifiers to control data members and member functions, right? Now also Python uses underscore, right? Remember, underscore to limit the accessibility of data members and member functions of a class. फर्दर भी हम और क्या कह सकते हैं कि एक्सेस स्पेसिफायर प्ले अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल इन डिजाइनिंग द स्कोप प्ले ए वेरी इंपॉर्टेंट रोल इन डिजाइनिंग the scope of the variable. चलिए, ये तो थ्योरी हो गई बहुत। अब आइए थोड़ा सा एग्जाम्पल के पॉइंट ऑफ व्यू समझते हैं कि क्या डिफरेंस होता है। तो सबसे पहले हम लोग जो बात करेंगे पब्लिक एक्सेस मॉडिफायर की। एग्जाम्पल देखते हैं, क्लास का नाम लेंगे, क्लास इज मॉडिफाई। इस मॉडिफाई का कंस्ट्रक्टर लेंगे डेफ। इसमें कंस्ट्रक्टर बताया आपको, ये दो अंडरस्कोर हैं, एक दो, ठीक है। मैं एक साथ ही लिखता हूँ, int init self कॉमा नेम कॉमा एज, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। इसमें मैंने लिखा सेल्फ डॉट नेम इक्वल टू नेम, सेल्फ डॉट एज इक्वल टू एज, राइट, एंड डेफ डिस्प्ले सेल्फ इन दिस आई विल सिंपली प्रिंट सेल्फ डॉट नेम कॉमा सेल्फ डॉट एज, राइट। सो एंड द एक्सेसिबिलिटी इज ऑल्सो वेरी इजी, वी कैन मॉडिफाई, दिस मॉडिफाई कैन बी इनहेरिट by any class, say class derived access modify, in this we can pass the values directly, we can pass in this way modify
Well, the idea is that first we create the constructor, and first we pass, we take the value in constructor, and then we pass m. Okay, so it would be like this: def init constructor of the derived class self name and age, right? And then we call the constructor of the base class by using the name. It will be like this: modify dot init n comma a, right? Then we can directly use, no, we don't need display to access because it has already been inherited, so need not to override it. Just go to the command prompt, take the instance of the derived class, derived name is say Rituraj, age 35. We have called this. This will go to here. It will map to this particular portion. Values goes there, and then just call the display. When you call, moment you call the display, the values are going to be get printed very easily, right? It is very simple concept of the public access modifier. No rocket science. It was there, right? Now, the protected access modifier, I will just write the syntax. I'm not going to write the whole program. The reason is this: the protected access modifiers also work like public till we are working in the same program, right? Means that class modify right def or let's take a new example, right? From a new page. Let's forget this. Let us take in this way. We are talking about protected access modifier, right? Let's take in this way. Take the class as student, single, sorry, student, and variables are declared with the help of single underscore name equal to initialize with none, age initialize with none, its a will be small, and role none, right? So what is the idea behind this is that these are the initializations, no rocket science, but the important point is that the underscores are single underscore, right? Remember, this is single underscore. Single underscore is used to denote the protected variables. Now these data members are protected, so right now these data members are members are protected, right? What is the meaning of protected? These data members will not going to be accessed outside the program, outside the file, a public nahi rahega, only to derived class. Kehne matlab ye, ab ye variables keval derived class mein hi accessible honge aur kahin accessible nahi honge. To ab aaiye iska constructor bana dete hain. Def init self, और मैंने यहाँ पे जो वेरिएबल्स लिए हैं वो लिए हैं, क्या लिए हैं मैंने, n फॉर नेम, a फॉर एज, और r फॉर रोल नंबर, राइट? अब मैं इनकी वैल्यू यहाँ फिट कर दूंगा,
अंडरस्कोर नेम, ऑफ कोर्स सेल्फ लगाना मैं भूल गया, सेल्फ डॉट नेम इक्वल टू एन, सेल्फ डॉट एज इक्वल टू ए, एंड सेल्फ डॉट रोल इक्वल टू आर, राइट। अब बात करते हैं, एक और फंक्शन बनाएंगे हम, इसका नाम लेंगे डेफ डिस्प्ले। डिस्प्ले में हम लोग सेल्फ लेंगे और यहाँ पे हम लिखेंगे प्रिंट नेम इज कॉमा सेल्फ डॉट नेम प्रिंट एज एंड रोल आर सेल्फ डॉट एज कॉमा सेल्फ डॉट अंडरस्कोर रोल। ठीक, क्लियर। ये सिंपल सा उसको उसका वो बना दिया डिस्प्ले करने के लिए, ये इसका कंस्ट्रक्टर हो गया, ये वेरिएबल के इनिशियलाइजेशंस हो गए। प्रोटेक्टेड है तो केवल अपने ड्राइव क्लास द्वारा ही ये आसानी से एक्सेसिबल हो जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं आएगी। ड्राइव्ड स्टूडेंट, जैसे ये लिखेंगे सारे सारे वेरिएबल्स आपके इसमें आ जाएंगे। पहले इसका कंस्ट्रक्टर बना लेते हैं, सेल्फ कॉमा एन कॉमा ए कॉमा आर, ये वेरिएबल्स हैं, ये इसके स्कोप के अलग अलग दूर हैं तो हम इनको यूज़ कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, विद द सेम नेमिंग कन्वेंशन, क्योंकि दोनों के नेम स्पेसिस अलग अलग होंगे। अब हम इसका कंस्ट्रक्टर कॉल करेंगे, किसका, स्टूडेंट का। कैसे कॉल करेंगे ये इंपॉर्टेंट है, इसको मैं ब्लैक पेन से भी देता हूँ, स्टूडेंट डॉट इनिट, दोबारा ले देता हूँ, स्टूडेंट डॉट INIT इनिट, और ये हो गया आपका एन कॉमा ए कॉमा आर। ठीक है, अब ये हो गया, उसके बाद बाकी फंक्शंस अपने आप ही आ जाएंगे, तो उसमें मेरे को लिखने की ज़रूरत उसकी है नहीं। अब आप देखिए, ये प्रोटेक्टेड मेंबर्स हैं, इसके बावजूद भी ये कमांड प्रॉम्प्ट से आराम से कॉल हो जाएंगे। डी इक्वल टू डराइव्ड डी डॉट नेम RITURAJ ऋतुराज कॉमा एज 35 कॉमा रोल नंबर सपोज 17195, कुछ भी लिख देते हैं। फिर मैं डी डॉट डिस्प्ले जब कॉल करूँगा तो मेरे पास सारी वैल्यूज आराम से आ जाएंगे। ठीक है, अब देखिए, जो प्राइवेट एक्सेस मॉडिफायर्स होते हैं उसमें इसमें ये फ़र्क होता है कि उसमें वैल्यूज़ नहीं आती हैं। मतलब ड्राइव क्लास में सेम अगर ये ड्राइव डी डॉट ड्राइव लगा के डिस्प्ले चलाऊँगा तो ये मुझे यहाँ पर एरर दे देगा। कौन से केस में दे देगा, प्राइवेट में ये वैल्यूज़ इनहेरिट होकर के यहाँ पर नहीं आएंगी। और प्राइवेट एक्सेस मॉडिफायर्स को लिखने का तरीका क्या होता है, आइए ये देखते हैं। प्राइवेट एक्सेस मॉडिफायर को एक्सेस करने का तरीका ये होता है कि इसमें डबल अंडरस्कोर लगते हैं, उसको हम बड़ा सा बना देते हैं। ठीक है, दो अंडरस्कोर लगाएंगे तो बड़ा सा हो जाता है यहाँ पे, तो बड़ा सा ब्लैंक आ जाता है। और तो उसको कैसे लिखते हैं, बिल्कुल वही चीज़ है, क्लास स्टूडेंट वगैरह सब लिखेंगे, सारी चीज़ लिखेंगे, यहाँ फंक्शंस लिखेंगे। फंक्शन कैसे, सिंगल, अब मान लो मुझे प्राइवेट मेम्बर्स बनाने हैं तो मैं लिखूँगा डबल बड़ा वाला नेम बनाऊँगा नन, फिर बड़ा वाला एज नन, फिर बड़ा वाला रोल नन। तो बड़ा वाला मतलब यहाँ पे है कि डबल अंडर स्कोर से, यहाँ पे डबल अंडर स्कोर। ठीक, अब डेफ इनिट, ये मैजिक फंक्शन हमारा कंस्ट्रक्टर से हम कहते हैं, ये आपका एन कॉमा ए कॉमा आर आ गया, यहाँ पे मैंने इनकी वैल्यूज को असाइन कर दिया, एज इक्वल टू ए और रोल इक्वल टू
आर ऑफ कोर्स सेल्फ तो लगेगा ही लगेगा, इसमें तो कोई दिक्कत वाली बात है ही नहीं। ठीक, आइडेंटिफिकेशन थोड़ा सा इधर होगा, ये पूरा जो है थोड़ा सा इधर होगा, ये ध्यान वो रखने अपना भी, जैसे आप यहाँ पे सेमी को सॉरी कोलन लगाएंगे अपना भी ये इधर हो जाता है। ठीक, ये हो गया, फंक्शंस हो गए, वैल्यू डाल देंगे, डेफ डिस्प्ले बनाएंगे सेल्फ, और इसके अंदर हम लोग प्रिंट करवा लेते हैं वैल्यूज़ को, डाइट करा लेते हैं, नेम कॉमा रोल एंड एज आर। पहले मैंने यहाँ पे सेल्फ डॉट अंडरस्कोर नेम ले लेंगे, मैंने नेम लिया है, दूसरे नंबर मैंने रोल ले लिया है, तो सेल्फ डॉट अंडरस्कोर रोल डबल अंडरस्कोर होगा बड़ा वाला कॉमा, फिर मैंने एज ले ली है तो सेल्फ डॉट एज। ठीक, अब जब मैं यहाँ पर जा करके डिराइव्ड में, अब देखो समझो इस चीज़ को, डिराइव्ड में जा करके स्टूडेंट को कॉल करूँगा मैं यहाँ पे, यहाँ तक तो चल जाएगा, मैं इसका कंस्ट्रक्टर बनाऊँगा डेफ इनिट सेल्फ कॉमा एन कॉमा ए कॉमा आर दूंगा, ठीक है यहाँ भी चल जाएगा। स्टूडेंट में मैं वो वैल्यू सप्लाई करूँगा डॉट, यहाँ भी चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी, लेकिन जब मैं इसके डिस्प्ले कॉल करूँगा तो एरर दे देगा ये मुझे फ़ौरन, क्योंकि मैं इसके डिस्प्ले को यहाँ पे कॉल नहीं कर सकता, ना ही ओवरराइड कर सकता हूँ। ठीक है, तो ये अगर मैं यहाँ पे ऐसे करता हूँ डेफ डिस्प्ले, और मैं इसके फंक्शन को पूरा ओवरराइड करता हूँ ना जिस फंक्शन को, तो ये ओवरराइड करने में एरर दे देगा, जहाँ मैंने अगर ये वेरिएबल्स यूज़ किए तो ओवरराइड कर देगा, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। जैसे कि मैं अगर कहूँ डेफ डिस्प्ले सेल्फ, और मैं यहाँ पर लिख दूँ प्रिंट आई एम इन डिराइव्ड, बात को समझिएगा, तो कोई एरर नहीं आएगी, चलेगा। लेकिन जहाँ मैंने इसके इन वेरिएबल्स को यूज़ किया, अंडरस्कोर नेम, सोचूंगे कि ये भी यहाँ पे आ गए हों, और मैं यहाँ पे प्रिंट करवाना चाहूँ प्रिंट अंडर कैपिटल अंडरस्कोर नेम कॉमा कैपिटल अंडरस्कोर एज सॉरी डबल अंडरस्कोर एज, तो ये मुझे ये पोर्शन, ये जो पोर्शन है आपका, ये पोर्शन मुझे यहाँ पे एरर दे देगा, दिस पोर्शन विल गोइंग टू गिव मी द एरर, मैं एक्सेस नहीं कर सकता। ठीक है, तो ये चीज़ एक्सेस नहीं होगी, इसकी वजह से पूरा फंक्शन ही नहीं चलेगा। तो कहने मतलब यह है कि प्राइवेट वेरिएबल्स को हम ड्राइव क्लास में यूज़ नहीं कर सकते, उनको एक्सप्लिसिटली उनका ऑब्जेक्ट बना करके उनके ही नाम से एक्सेस कर सकते हैं, प्राइवेट वेरिएबल्स आर नॉट एक्सेसिबल इन द ड्राइव क्लास, क्लियर। यानी कि अगर मैं इसके इंस्टेंस बनाऊँगा तो डी इक्वल टू ड्राइव्ड डी डॉट ड्राइव में वैल्यू यहीं से हम दे देंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, डी डॉट जहाँ मैं डिस्प्ले करूँगा तो ये मुझे एरर दे देगा। हाँ, मैं अगर एस इक्वल टू स्टूडेंट और यहाँ पे मैं इसकी वैल्यू दे दूँ ऋतुराज और एज और रोल नंबर, और यहाँ पे फिर मैं एस डॉट डिस्प्ले करूँ तो कोई एरर नहीं आएगी। लेकिन अगर मैं गलत तरीके से एक प्राइवेट वेरिएबल्स को यहाँ पे एक्सेस करने की कोशिश करूँगा, देन इट विल गिव मी एन एरर। ठीक है, तो ये था एक्सेस मॉडिफायर्स के बारे में थोड़ा सा इंट्रोडक्शन, और हम लोग आगे बात करते रहेंगे दोस्तों। अगली क्लास में मैं लेकर आऊँगा आप लोगों ने थोड़ा सा कॉन्सेप्ट ऑपरेटर ओवरलोडिंग का। तो अगर आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक करिए और सब्सक्राइब करिए चैनल को। थैंक यू वेरी मच।